अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। और मैंने बनाया है कस्टर्ड। 1 कप दूध में कस्टर्ड को मिक्स किया है, मिक्स करके अच्छी तरह से पका लिया है और हस्बे जायका चीनी डाली है। ये है, अब मैं इसके मिक्स करूँगी। ये है बनाना जो मैं डाल रही हूँ। और ये है कटा हुआ एप्पल।